हेलो ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एक्शन रिएक्शन। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त फरुख मुगल। स्टिल यू डिड नॉट सब्सक्राइब माय चैनल, देन डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। अभी की जो हमारी वीडियो है, एक रिएक्शन वीडियो है और हम इसमें देखेंगे एक डॉक्यूमेंट्री की वीडियो, इमर्जिंग पाकिस्तान ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्री। हम ये देखेंगे वीडियो और उसमें मेरा रिएक्शन, उसके बाद मैं दूंगा आपको शॉर्ट रिव्यू इस वीडियो के हवाले से। तो आइए चलकर देखते हैं पहले ये वीडियो और उस पर मेरा रिएक्शन। पाकिस्तान, द लैंड ऑफ 1000 अपॉर्चुनिटीज, along with its rapidly growing economy and bustling heritage sites, it is home to a number of languages and cultures, as well as being the host to all four seasons and possessing a variety of terrains. Wow, zabardast. Bahut khoobsurat hai yahan. Blessed with natural and historical riches, Pakistan's breathtaking destinations include magnanimous mountain ranges, rolling lush plateaus, all dotted with an abundance of pine trees and crystal clear waters to the north. Wow. Oh. Beautiful, outstanding. ये है हमारा खूबसूरत पाकिस्तान। Wow. जबरदस्त। Stunning. Desolate, yet alluring and expansive deserts towards the south. Wow. In between both extremes, it hosts countless mausoleums, mosques, gardens and lakes. Pakistan's agricultural sector has boosted the country's economy and continues to achieve high numbers of employment. Acres of fertile land, favorable weather conditions, and abundance of rain and rivers are further enhanced with a strong canal irrigation network. Wow. The country's manufacturing sector is thriving, with cotton, textile and apparels being the largest industries. Pakistan is predicted to be the world's fastest growing Muslim economy in 2017. Pakistan is also known for its manufacturing of sports goods, which are used by professional teams and tournaments in various countries, including the FIFA World Cup. Wow, zabardast. The China-Pakistan Economic Corridor is an initiative taken by both neighboring countries to explore investment and bilateral trade. It will link the Gwadar port to the Chinese province of Xinjiang and will act as a game changer not only for Pakistan but for global trade as well.
There's constant development in the infrastructure across the country. There are 4 motorways connecting city to city, with 8 more under construction. The Lahore Transport Company, in collaboration with Turkey, also launched the Metro Bus Service in 2013. Outstanding! Wow! ये पंगे मुझे आज तक समझ नहीं आए क्यों लगे होते हैं। As a country that is just 70 years of age, we have overcome many obstacles in our way. We have done wonders internationally in all sectors. The growth of our infrastructure and incentivized investment policy initiatives are leading to a continuous emerging Pakistan. Emerging Pakistan. तो जी फ्रेंड्स, आप लोगों ने मेरे साथ देखी ये वीडियो और उससे मेरा रिएक्शन। हम बात करते हैं इसी वीडियो के हवाले से। तो बहुत ही आला और आउटस्टैंडिंग वीडियो थी, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही हसीन और बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें चुन के दिखाई गई हैं इस वीडियो के अंदर, जो कि देख के बहुत ज़्यादा खुशी हुई और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत ही आला मायार की वीडियो और बहुत ज़्यादा दिल को खुशी हुई और अच्छा महसूस हुआ सिर्फ पिक्चर्स में ही देख के। और बनिस्बत जब रियल में ये चीज़ें देखी जाएँ तो क्या ही इनके कहने हैं। और जो कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा खूबसूरत मुल्क है, इसमें हर चीज़ अवेलेबल है और सारे मौसम इसमें होते हैं, सर्दी गर्मी खजा बहार। और बनिस्बत दूसरे मुल्क और चीज़ें शहर वगैरह ममालिक ऐसे हैं जिनमें सिर्फ सर्दी पड़ती है, वो गर्मी को तरस जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान ऐसा है इसमें आपको चारों सीज़न मिलते हैं जिसको आप बिल्कुल जम के भरपूर तौर पे इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ के जो शहर और सूबे वगैरह के डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है बहुत ही अच्छे तरीके से किया हुआ है और सब कुछ बहुत ज़्यादा। इस वीडियो में काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें दिखाई गई हैं जो देख के बहुत ज़्यादा खुश हुई बनिस्बत बाकी जो वीडियो होती हैं या फिर हमें देखने को मिलती हैं न्यूज़ में, टी वी में, या फिर कोई भी कुछ बताता है तो पाकिस्तान की ख़राब ख़राब चीज़ें, बुराइयाँ और ये सारी चीज़ें चुन कर निकाल के दिखाई जाती हैं कि ऐसा है पाकिस्तान, जबकि बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। कहते हैं ना, खूबसूरती देखने वालों की आंखों में होती है और जिसने ये वीडियो बनाई है तो बहुत ही अच्छे तौर पे बनाई है। वाकई में सच में उसकी आंखें बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं जो उसने काफ़ी अच्छी सारी और खूबसूरती चीज़ों को दिखाया और खूबसूरती के पहलुओं को उजागर किया और नुमाया किया कि वाकई में सच में पाकिस्तान इतना ज़्यादा खूबसूरत है। इसको जो है बाकी जगह पे बिला वजह में बदनाम किया जाता है कि खूबसूरत नहीं है या फिर इसमें बहुत सारे मसले मसाले, जबकि ऐसा नहीं है। हर जगह, हर ममालिक, हर शहर, हर जगह कुछ ना कुछ होता है तो जो है, लेकिन पाकिस्तान की चीज़ों को ही ज़्यादा बुराई और बुरी नज़र से और बुरा कहा जाता है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान बहुत हसीन, बहुत खूबसूरत है और इसके जो सूबे हैं बहुत अच्छे तौर पर मतलब जो इनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, जो कि बड़ी कमाल की बात है और ज़्यादा भी नहीं है। बनिस्बत बाकी दूसरे शहरों के अंदर बहुत ज़्यादा सूबे होते हैं, लेकिन इसको बहुत अच्छे तौर पे डिवाइड किया हुआ है और सब कुछ बहुत ज़्यादा परफेक्ट और ज़बरदस्त किस्म का है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती और काफ़ी चीज़ों को दिखाया गया, लेकिन बहुत सारी चीज़ें नहीं दिखा सके इस वीडियो के अंदर जो कि सच में बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। अगर हम सिर्फ एग्जांपल कराची की ले लें तो कराची इतना ज़्यादा हसीन और इतना खूबसूरत है कि इसकी मिसाल लफ्ज़ों में नहीं मिलती और बनिस्बत लोग इसको सिर्फ बदनाम करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर दूसरे किसी भी हम मुल्क शहर उठा लें या फिर कहीं भी इतने समंदर नहीं होते जितने कराची के अंदर आपको मिलेंगे और बहुत कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो कि कहीं और दूसरे शहरों में नहीं मिलती, दूसरे ममालिक में नहीं मिलती, जो कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। पाकिस्तान सच में बहुत ज़्यादा हसीन है, बस खूबसूरती देखने वालों की आँखों में होती है। देखने वाली अगर आपकी आँख खूबसूरत है तो आपको सब कुछ खूबसूरत लगे, अगर आपकी आँख ही सही नहीं है, जो बुराई देखती है, तो आपको सिर्फ बुराई ही उसमें नज़र आएगी। ओवरऑल बहुत ही कमाल की वीडियो, बहुत अच्छे तौर पर बहुत खूबसूरत नज़रिए के साथ दिखाई गई है, जो कि देख के बहुत ज़्यादा मज़ा आया और मैं तो बिल्कुल वीडियो के अंदर गुम ही हो गया था, बहुत हैरत के साथ मैंने देखी है। और जैसा कि वीडियो के अंदर जो काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई, पर्सनली ये सारी चीज़ें मैंने काफ़ी हद तक आधी से ज़्यादा रियल में जाके देखी हुई, जो कि मुझे पता है सच में बहुत ज़्यादा हसीन और खूबसूरत हैं। अगर ये वीडियो सिर्फ कराची के हवाले से भी होती तो कराची बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, रोशनियों का शहर है और रात में तो बहुत ही ज़्यादा हसीन और खूबसूरत ये लगता है और इतनी जगमगाहट होती है कि इसमें थोड़ी सी झलक दिखाई गई थी इन वीडियो के अंदर, लेकिन बनिस्बत ये वीडियो ओवरऑल पूरे पाकिस्तान की थी तो सारे शहरों की और सब चीज़ों की खास खास चीज़ें थोड़ी थोड़ी दिखाई गई जो कि अच्छी थी।
जबरदस्ती हैं। और बनिस्बत अगर कराची की होती तो फिर तो और ही क्या ही बात होती, फिर तो और अगर निखर के ये वीडियो बनती और बहुत इसमें चीज़ें और दिखाई जा सकती थी हद से ज़्यादा। लेकिन वीडियो की लेंथ भी लंबी ना हो, शॉर्ट भी ना हो, तो उसमें जो चीज़ें दिखाई गई हैं पूरे ओवरऑल पाकिस्तान की तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की थी। और ओवरऑल पूरी वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और देखने लायक थी, जो कि देख के बहुत ज़्यादा मज़ा आया और ज़बरदस्त थी। तो जी फ्रेंड्स, आप लोगों ने मेरे साथ देखी ये वीडियो और उससे मेरा रिएक्शन, और उसके बाद मैंने दिया आपको शॉर्ट रिव्यू इस वीडियो के हवाले से। अब आप भी हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं कि आपकी क्या राय है इस बारे में। हम आपकी कीमती राय के शिद्दत से मुंतज़िर हैं। और आप भी हमें बता सकते हैं कि आपने क्या क्या देखा है पाकिस्तान, या फिर आप पाकिस्तानी हैं, या आपको क्या अच्छा लगता है, यहाँ क्या बुरा लगता है, या किसी भी हवाले से आप हमसे जो भी बात वगैरह करना चाहें आराम से कर सकते हैं। या अगर आप दूसरे शहर ममालिक या किसी से भी ताल्लुक़ रखते हैं, या कुछ पूछना चाहते हैं कि, या फिर इस वीडियो के हवाले से इसमें जो चीज़ें दिखा गई या एक्स वाई जेड कोई भी आपका सवाल है, तो आप हमें सवाल हमसे आराम से कर सकते हैं कमेंट्स के अंदर, हम आपको उसका जवाब ज़रूर देंगे। तो जी फ्रेंड्स, आप लोगों ने मेरे साथ देखी ये वीडियो और सिमिलर रिएक्शन, उसके बाद मैंने दिया आपको शॉर्ट रिव्यू इस वीडियो के हवाले से। और अब आप हमें अपनी राय से आगाह करें, हम आपकी कीमती राय के शिद्दत से मुंतज़िर हैं। और अब आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलें, कमेंट करना मत भूलें, शेयर करना मत भूलें। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।